हेलो मेरे स्ट्रीट किशन भाइयों, कैसे हैं आप सब। तो आज हम आ गए हैं पार्क स्ट्रीट में और हमने यहाँ किया है दो 8.5 का इंडोर यूनिट सर्विस, जो कि डक्टेबल एसी है। एक यूनिट है कैरियर का और एक है वोल्टास का। और ये आप देख सकते हैं कंडेंसर कॉइल कितना गंदा है। तो हमने यहाँ पे इस्तेमाल किया है शी शाइन केमिकल, जो काफ़ी ज़्यादा अच्छा होता है गंदगी को हटाने के लिए। तो हम यहाँ 5 मिनट रुकने के बाद यहाँ पे जेट सर्विस स्टार्ट कर देते हैं और ये हो गया हमारा इंडोर का क्लियर। हम आते हैं आउटडोर में और हमने यहाँ कॉन्टैक्टर चेंज किया है। फिर हमने आउटडोर सर्विस करके यहाँ गैस थोड़ी कम थी तो टॉपअप कर दिया है। तो कैसा लगा वीडियो, लाइक ज़रूर करें।